नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अवनीश और आप देख रहे हैं 3MG मेडिसिन। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं बलगम खांसी की सबसे अच्छी सिरप कौन सी है। तो हम आपको बता दे रहे हैं कि तीनों सिरप अच्छी हैं। दोस्तों, एस्क्रिएलियस सिरप के मुख्य लाभ क्या हैं? तो इसके मुख्य लाभ आपको बता दे रहे हैं, जैसे कि सर्दी, जुकाम, अस्थमा। इसके अन्य लाभ भी हैं, दमा, COPD, ब्रोंकाइटिस। अगर डोज या मात्रा की बात करें तो डोज अगर देखा जाए तो 18 वर्ष व्यक्ति या महिला को 5 ml 24 घंटे में 3 बार दे सकते हैं या डॉक्टर के अनुसार। और बच्चों में देखा जाए तो 2 वर्ष से 12 वर्ष बच्चों को 2.5 ml 24 घंटे में 3 बार दे सकते हैं या डॉक्टर के अनुसार। इस सिरप को लगभग 7 दिन तक दिया जा सकता है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं, जैसे कि मतली, उल्टी, चक्कर आदि। तथा कभी कभी देखा गया है इस दवा के साथ इसका साइड इफेक्ट बहुत गंभीर हो जाता है। तो इस दवा का नाम है एमॉक्सिलिन अल्ट्रोसिन अमीनोफाइलिन इंजेक्शन। इस मरीज को दवा नहीं दी जा सकती है। आसान बनाता है। अगर हम बात करें तो किस मरीज को नहीं दी जा सकती है, अगर किसी मरीज को गुर्दे की बीमारी है या किसी मरीज को लीवर रोग है या किसी मरीज को शुगर है, तो ऐसे मरीज को आप एस्क्रिएलियस सिरप नहीं लेना चाहिए। अगर आपको ज़रूरत लगे तो डॉक्टर को दिखाने के बाद ही लें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।